Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nityananda Sahoditam Sri Nanda Nandanam Bande Radhika Charano Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Banam Vāñcha kalpataru vasya kipāsindhu vyavacha patitānaṁ pāvune bhavaiṣṇavebhyo namo nama mūkaṁ karoti vācālaṁ pangum langhayati giriṁ yat kipātam aham bande parvānanda madhavam brindāvai tulsidebhai piyāvai kesavasacha Shnavakti Vade Devi Sattva Vattvai Namo Nama Narayana Namaskritta Naruncheva Narottama Devi Saraswati Vaisam Tato Jayo Mudir Sankirtane Krishna Kato Padesha Gauri Patrasya Prakasa Necha Sadhanu Rakta Guru Bhakti Jukta Bhakti Pramodakshya Jagod Bharanya Dhyam Sada Paribhavagnam Avishtadoham Tethas Padam Siva Viranchanutam Saranyam Vitatiham Punatopal Bhavadipotam Bande Mahapurusate Charanarabhindam Yat Bad Pallavana Kachanda Mani Chatai Yat Bad Pallavana Kachanda Mani Chatai Bispurji Takimipiko Bodhuswadarshi Purnanuragara Susagara Sarumurti Saradhika Maikada Kipam Karusi Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ajanulambita bhujau kanaka budhatau Sankirtanai kapitaru kamula yataksho Vishambaru dijavaru jugadharma palau Bande Jagat Priyakaro Karuna Bhutaro Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibbarupam Bhuktin Jamuktin Jadada Sinitam Bhavan Rupen Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhaga Narayano Priyamananga Mada Paharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatam Bhagi Sajasya Badane Lakshmi Jasya Chavakshashi Jasya Astehidai Sambhid Tvam Nishinga Mahambhaji
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Tatro Bhagavatana Dharmano Shikshet Gurubhat Madhivataha Amayaya Unavritva Jaistushed Atma Atmado Hari Tatro Bhagavatan Dharman Shikshed Gurubhat Madhivataha Amayaya Unavritva Jaistushed Atma Atmado Hari Gauriya Goshtipati Sisi Lobhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada ji ne bataye Gauriya Goshtipati Sisi Lobhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guru ji ne bataye Bhagwan Krishna Chando Hamara Mangal ka Juma Jiska हस्त में कर्म में समर्पित किए हैं वो गुरुदेव गुरुदेव का चरण में अगर हम वास्तव शरणागत हो जाए तो यही देन तभी हम वास्तव शिष्य हो पाएंगे भगवान कृष्णचंद्र हमारा मंगल का जुमा जिसका कर्म में समर्पित किए हैं ये है गुरुपाद पद्म जिसका चरण में अगर हम पूर्ण शरणागत हो पाए तभी मैं शिष्य कहलाने का योग्य हूं गुरुपाद पद्म हमारा मंगल का लिए जो व्यवस्था किए हैं जो भी व्यवस्था किए ये विदाउट एनी आर्गुमेंट बिना विचार आज्ञा गुरु नाम ही अविचारित पालनीय आज्ञा गुरु नाम ही अविचारित पालनीय श्रीमन महाप्रभु जी ने नीलाचल लीला करते समय एक दफे गंभीरा मंदिर का अंदर सर्वम वटेजा जो भी उपस्थित थे इसी समय गोविंदो जो महाप्रभु का अंतरंग सेवक है वो गंभीरा मंदिर में आए महाप्रभु किसी का चरण में दंडवत किए और विनती किए गुरुजी जाते समय गुरुजी जाते समय मेरे को आदेश करके गए हैं जे मेरा शरीर छूट जाने के बाद श्री कृष्ण चैतन्य जी का चरण में तुम जाना वहां सेवा करना अच्छी ढंग से ऐसा हमारा गुरुजी बोल के गया गोविंद का गुरुजी कौन है ईश्वरपुरी पाद मतलब चैतन्य महाप्रभु जब भी भगवान परात्पर अखिलेश्वर हैं फिर भी महाप्रभु गोविंद को गुरु भाई समझते हैं ये ईश्वर का लीला महाप्रभु गोविंद को गुरु भाई समझते हैं गुरु का सेवक तुरंत बताए महाप्रभु महाप्रभु जी ने बताए सर्वम वटेजा को अरे गुरु सेवक है मानो जे हमार जे वास्तव गुरु का सेवक है वो तो सेवा करते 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 गुरु सेवा करते करते वो स्वयं गुरुमय हो जाते हैं वो स्वयं गुरुमय हो जाते हैं उसका जिंदगी में लघु दर्शन बोल के कुछ चीज नहीं रहता वो तो स्वयं गुरुमय हो जाता है गुरुमय मतलब स्वयं गुरु हो जाता जैसे श्रील भक्ति वेदांत बामन गोस्वामी महाराज
गुरु सेवा, अनन्य गुरु सेवा करते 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 करते, ये तो नित्य पार्षद है ही है, फिर भी सिद्धांत विचार ये है, गुरु सेवा करते करते स्वयं गुरु स्वरूप को प्रकट किए। शिष्य का लक्षण है, हर भगत अपने को लघु समझता है, शिष्य का यही लक्षण है, दैन्य है शिष्य का, यही लक्षण है वास्तव शिष्य का, इसका अंदर में दैन्य है, ये हर भगत सोचते हैं कि मैं लघु हूं, ये दैन्य है, लेकिन इसका जिंदगी में कभी लघु दर्शन बोल के कुछ नहीं है, सारे गुरु दर्शन है, लघु दर्शन बोल के कुछ नहीं रहता है सत शिष्यों का हृदय में। श्रीमन महाप्रभु जी ने तुरंत बताए, गुरु सेवक है मानो जी हमार, अरे देखो क्या बात है, गुरु जी का सेवक है, ये तो मेरा मान्य है, हमको सम्मान करना चाहिए। और गोविंद जी बता रहे हैं कि आपका सेवक, आपका सेवा करने के लिए मेरा गुरुजी हमको भेजा है, अब मैं तो डिलेमा, उभय संकट, मैं तो उभय संकट में फंस गया, क्या करे सर्वमो, एक तो वह, एक तो ये है गुरु आदेश, गुरुजी का आदेश कभी टालना उचित नहीं, हर हालत में गुरुजी का जो आदेश है पालन करना चाहिए, जितना भी कष्ट हो ना क्यों, तुम्हार सेवाए दुख है यह तो शिव तो परम सुख, भक्ति में ठाकुर जी बता, हे गुरु, हे वैष्णव ठाकुर, हे भगवान, तुम्हारा सेवा में जितना भी कष्ट उठाना पड़े वो भी मेरे लिए आनंददायक है, मैं तो सेवा करते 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 अंतिम समय में शरीर छोड़ने का टाइम में भी बिना सेवा मेरा जिंदगी ना जाए, भगवान का चरण में ये विनती, तमाम जिंदगी सेवा करते के फुर्सत ही ना मिले, भगवान ऐसा सेवा दे, ऐसा सेवा दे, ऐसा सेवा दे, कोई फुर्सत ही नहीं है दूसरा चिंता करने का, माया देवी घुसने का कोई चांस ही नहीं। गुरु सेवक है मानो जी हमार, ऐसे एक आर्टिकल भी छपा था ये अधम के द्वारा, ये अधम के द्वारा लिखा हुआ देवानंद गौरी मठ में, गुरु सेवक है मानो जी हमार, लेकिन इसका साइंटिफिक एनालिटिकल विचार किया जाए, इसमें सूक्ष्म विचार के द्वारा पकड़ा जाएगा, खुलासा होगा कौन वास्तव गुरु का सेवक है, कौन व्यक्ति वास्तव गुरु का सेवक है और कौन सेवक नहीं है, गुरु का भोगी है। काल चर्चा हुआ था बंगला में, श्री समन गोस्वामी परम पूज्य समन गोस्वामी महाराज का तिरुभव तिथि उपलक्ष्य में आज भी हुआ, गुरु सेवा, गुरु भोग अ गुरु त्याग, गुरु सेवा, गुरु भोग अ गुरु त्याग, गुरु सेवा कोई मामूली बात नहीं है। पापा जी ने कहते हैं कि गुरु का पदवी भगवान से ऊपर है, इसलिए गुरुदास, गुरुदास ये जो पदवी है, टाइटल है गुरुदास, ये भगवत दास इससे भी ऊपर है, विचार में अगर कोई प्रतिष्ठित हो जाए तो मालूम पड़े, ऊपर ऊपर से मालूम नहीं पड़ेगा, गुरु सेवक है मानो जी हमार, ये तो निश्चित बात है। लेकिन एक लघु अगर गुरु सेवक बोल के परिचय दे रहा है, इसका आचार आचरण प्रमाण करता है ये गुरु सेवा नहीं किया है, ये गुरु सेवा जरूर नहीं किया है, गुरु सेवा अगर किया होता तो उसका ऐसा विचार नहीं होता, ऐसा हल्का फुल्का विचार, लघु विचार, उसका आचरण, उसका स्टैंडर्ड कभी नहीं हो सकता।
आम आदमी इतना भूखा है, आम आदमी इतना इनोसेंट है, इतना भूखा है, इन लोगों को बचाना नामुमकिन, संभव नहीं है। कैसे बचाए? वो तो समझेगा नहीं, उल्टा रास्ता दौड़ेगा, वो तो समझेगा नहीं। जहाँ थोड़ा प्रतिष्ठा, थोड़ा सम्मान मिले, थोड़ा ग्लैमर मिले, वही जाके मिलता है। आप चैतन्य महाप्रभु का शासन मानो, चैतन्य महाप्रभु जी ने मुकुंद जैसा पार्षद है, जो श्रीमन महाप्रभु जी को हर वक्त कीर्तन सुनाते थे, फिर भी महाप्रभु इतना कठोर शासन किए, मुकुंद को हम प्रेम नहीं देंगे, प्रभु मुकुंद को दे दो, नहीं मुकुंद को नहीं देंगे। वो खर जेठिया सहजिया है, वो सहजिया दल में जाता है, वास्तव वैष्णव दल में जाता है, दोनों ही करता है। कभी खड़ स्ट्रॉ घास तिनका दांतों में पकड़ता है, कभी लाठी पकड़ता है, जाट जाठी, जैसे राजपूत जाति करता है ना, राजपूत जाति, हाँ, इसलिए इसको हम नहीं देंगे। सोचो क्या बात है, साक्षात मुकुंद है, भगवान का सेवक है, आहा कितना सेवा किए है मुकुंद, फिर भी महाप्रभु कठोर है, नहीं इसको हम प्रेम नहीं देंगे, नहीं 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 इसको हम नहीं देंगे। शुद्ध भक्ति का रास्ते में समझौता, क्वालिशन, शुद्ध भक्ति का मार्ग पे क्वालिशन, समझौता संभव नहीं। क्वालिशन, समझौता, समझौता, समझौता अतात, इसका मतलब है हमको हमारा तरफ से कुछ गुड प्रिंसिपल, नियम नीति को छोड़ना पड़े, और जिस दल का साथ मैं क्वालिशन मिलना चाहता हूँ उससे कोई खराब चीज़ें ग्रहण करे, अप्रूवल करे, अप्रूव करे, असत्संग त्याग, ये वैष्णव आचार, ये कोई मामूली बात नहीं है, ये कोई मामूली बात नहीं, ये कोई पागलपंथी नहीं है। कृष्ण भक्ति प्राप्ति के लिए साधु संघों को मूल कृष्ण भक्तिर जन्म मूल है साधु संघ, और बामन जी महाराज जी चैतन्य चरितामृत का एक सुंदर भाष्य लिखे हैं, हम इतना प्रसन्न हुए, इतना प्रसन्न नहीं कह नहीं सकता, क्योंकि हमको मालूम है बामन महाराज जी अपना अहंकार के द्वारा ये प्रवचन, ये जो टिप्पणी चैतन्य चरितमृत में नहीं लिखे, ये हमको पूरा मालूम है। कभी कभी आदमी गुरु वर्गों के साथ कंपटीशन करने के लिए टीका टिप्पणी लिखते हैं, लेकिन बावन गोस्वामी महाराज जी ऐसा ऐसा पॉइंट पॉइंट को खुलासा किए, हम आभारी हैं, बहुत प्रसन्न हैं, एक एक करके बहुत प्रसन्न है। वास्तव गुरु सेवक है, इनके द्वारा ही ऐसा सेवा संभव हो पाया। देखो महाप्रभु जब वल्लभाचार्य जी ने टीका लिखने के लिए बोला, एक फटकार दिया, क्या समझते हो आप, स्वामी नहीं मानो तारे, माने तारे बेशा में दुई, जो स्वामी को मानता नहीं वो ब्रेशा है। स्वामी मतलब सीधा स्वामी, सांप्रदायिक जो उसका अंदर में इतना नृसिंहदेव का कृपा भरपूर, ये शास्त्रों का ये लिखा हुआ है, सिधरम व्यक्ति नृसिंह प्रसाद। अगर सिधर कुशी महाराज को सारे पता है, मालूम है भागवत का अर्थ, तो जरूर समझ लेना
ये नृसिंहदेव का भगवान का कृपा के द्वारा ही श्रीधरम व्यक्ति नृसिंह प्रसादा। क्या मुकुंद अज्ञान है? आप क्या समझते हो मुकुंद अज्ञान है? मुकुंद बद्ध जीव है? नहीं। फिर भी महाराज महाप्रभु का शासन जो है वो सारे हमारा जीवन जिंदगी को एक नया मोड़ दे सकता। अगर हम गुरु वैष्णव का चरण में महाप्रभु का परशोदों का चरण में विनती करें, गुरु सेवक है मानो या भगवान का कोई भी आचरण है, उठना बैठना चलना सारी शिक्षा है, गुप्त रहस्य है, आम आदमी समझ नहीं पाते। इसके द्वारा महाप्रभु वास्तव गुरु सेवक का जो मान्यता, इसके द्वारा वास्तव गुरु सेवक का जो मान्यता है, रेस्पेक्ट है, ये दिखाया। इसका मतलब ये नहीं गुरु सेवा का हमने बहाना किया, गुरु जी को भोग किया, गुरु सेवा इसलिए किया कि गुरु जी जाने का बाद हमको ये पदवी मिले, हमको टाइटल मिले, गुरु जी का आसन मिले। क्या सोचते हो? गुरु वैष्णव को बांछा कल्पतरु बोला जाता ना, समझ लेना ये कोई मामूली बात नहीं। ये लख हीरा जैसा प्रॉस है, इतना दुष्ट है रमणी, इसका पूरा जीवन जिंदगी परिवर्तन करके एक परसमनी बना दिया, सोने नहीं, सोना नहीं बनाया, परसमनी बना दिया। बड़े बड़े आचार्य लोग लक्ष्य हीरा का चरण दर्शन के लिए जाते रहते हैं कृपा मांगने के लिए। क्या समझते हो? लक्ष्य हीरा तो प्रॉस थे, लक्ष्य हीरा तो भेषा, लेकिन सदगुरु हरिदास ठाकुर का कृपा का इतना प्रभाव है जो अंदर का अज्ञान को एकदम निकाल के फेंक दिया। और जैसे तुलसीदास जी सुंदर चौपाई में बताएं, सदगुरु मिले भेद बतावे, ज्ञान करे उपदेश, कैला का मैला छूटे जो आँख करे प्रवेश। दिव्य ज्ञान हृदय पुकाशिलो, गुरु कृपा के द्वारा दिव्य ज्ञान मौजूद है, दिव्य ज्ञान का भंडार जो है हृदय में है, क्योंकि आत्मा ज्ञानमय है, चिन्मय है, काल बताया। सिर्फ प्रकाशित होने का अपेक्षा, सिर्फ प्रकाशित होने का अपेक्षा गुरु वैष्णव का जो प्रवचन है, हरि कथा आचरण, इसके द्वारा बस लाइक फायर प्रकाशित हो जाते। काल इस बात को उठाया था, हमने चर्चा नहीं कर पाया, काल इस बात को उठाया था, ध्यान देना। आचार्य अरणीर आद्य स्वाद अंते वा उसी उत्तर आरणी तत्संध्यानम प्रवचनम विद्या संधि सुखावह, काल चर्चा हुआ था भागवत जी महापुराण में। साक्षात भगवान श्री कृष्ण उद्धव जी महाराज को आचार्य बना के, आचार्य मतलब दिव्य ज्ञान प्राप्त हुआ। उद्धव जी नित्य जगत का पार्षद, फिर भी भगवान ने बहुत सारे दिव्य ज्ञान उपदेश की। उसके बाद उद्धव जी को इस जगत में छोड़ के गया वास्तव एक आचार्यों का काम करने के लिए। महाप्रभु खुद से, भगवान खुद स्वीकार किया, तुमको रहना है, मेरा साथ जाना नहीं, क्योंकि अक्सर तुम्हारा तो हमारा संग होते रहता है। तुम्हारा जीवन जिंदगी में एक पल भर भी ऐसा नहीं है कि हमारा चिंतन के बिना तुम रहते, ऐसा तो नहीं है। तुमको रहना पड़ेगा, आचार्यों का काम करना पड़ेगा। ये उद्धव जी को उपदेश दे रहे हैं। आचार्य एक सा सूखा लकड़ी है, जैसे आचार्य अरणी राज मेन
जो लकड़ी ऊपर का एक लकड़ी शिष्य चिंतन किया, जैसे नीचे का गुरु ऊपर का शिष्य लकड़ी दोनों में घर्षण हो रहा है, घर्षण में अग्नि उत्पत्ति होता है। आप जानते ही हो, आपको जानकारी है कैसे फॉरेस्ट फायर दावाग्नि सूखा जो पेड़ का लकड़ी है बहुत गर्मी का टाइम पे इतना उष्ण इतना ताप हो जाता कि एक लकड़ी दूसरे लकड़ी के साथ घर्षण होते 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 भट जट से आग जल गया। सदगुरु मिले भेद बतावे ज्ञान करे उपदेश। कैला तो काला है देखने में इतना घटिया है, लेकिन जो आँख प्रवेश करे देखने में मोल्टेन गुण कच्चा सोना जैसा। लक्ष्य हीरा का भी ऐसा है, दिव्य ज्ञान हृदय में प्रकाशित हो गया गुरु जी का कृपा के द्वारा, इतना कृपा भरपूर कृपा प्राप्त हुआ लक्ष्मी हीरा, दिव्य ज्ञान का प्रकाशित हुआ है। इतना ही नहीं गुरु कृपा के द्वारा जैसे कि वो स्वयं गुरु हो गया, हो गई वो स्वयं गुरु हो गई और दूसरे को उपदेश देना शुरू कर दिया, ये भी संभव है। ठाकुर बिल्लमंगल ठाकुर इनके जिंदगी में मैं ऐसा देखा, कितना सुंदर। सो आचार्य अरणी राजो श्वाद अंते वाऊषि उत्तर आरणी तत्संध्यानम प्रवचनम। हमने आज भी चिल्ला चिल्ला के चर्चा किया, वास्तव हरिकथा जो है, वास्तव हरिकथा कीर्तन तमाम मठ मंदिर को बचा सकता है। इसमें अगर पॉलिटिक्स घोल गया, इसमें अगर पॉलिटिक्स घोल गया तो गया सारे, जैसा हो रहा है जितना सारे गौड़ीय मठ है, तब में हरिकथा चले कीर्तन चले। ये प्रवचन जो है अप्राकृत प्रवचन, ये अप्राकृत गुणगान भगवान का गुण कीर्तन के द्वारा ही हमारा जो कुछ भी जरूरी है सेवा के लिए, अपना जरूरी तो कुछ है नहीं, सेवा के लिए सब आते रहेगा, सब आते रहेगा। ये पागलपंती है कि आदमी भजन छोड़ के पैसा वाले का पीछे उसका चरण चाटने के लिए जाता है। कस्मात भजन्ति कवयो धन दुर्मदान धन धनो मदे विद्या मदे वैष्णव न चीने, इन लोगों का पीछे क्यों जाके चरण को चाटते हैं। भजन करो, माधव गोस्वामी महा बोलते थे, परम पूज्य माधव गोस्वामी महा बोलते थे अभिन्न गुरु पाद पद्म, अरे भजन नहीं किया फिर भी भगवान इतना कुछ दे रहे हैं, भजन नहीं किया फिर भी इतना सारे तमाम चीज दे रहा है भगवान, भजन करने से क्या देगा एक बार विचार करके देखना। हमने ये आदेश को उपदेश किताब में छपवा दिया, कोनो एक वास्तव तृतीय सन्नानी भक्ति वाला तृतीय के समय था जो जीवनी है उसमें प्रकाशित कर दिया बहुत सारे उपदेश। ऐसा है हमारा अंदर में जो घबराहट, हमारा अंदर में जो घबराहट पैदा होता है ये प्रमाण करता है कि हम गुरु सेवक नहीं हैं। हमारा अंदर में जो घबराहट है विचलित हो जाते हैं, ये प्रमाण करते हैं कि हम गुरु सेवक नहीं हैं। गुरु सेवक होते तो कभी ऐसा नहीं हो पाता। और जो श्लोक देके शुरुआत किए हैं, गीता का भी यही चर्चा हो रहा था, इसी रास्ते पे चल रहा है ये भगवत गीता से, ये भगवत जी महापुराण से हो सके, लेकिन विचार एक ही बनता है सुंदर। तत्रो भगवतानु धर्मानु शिक्षित गुरुवात्म दैवतः, गुरुदेव को गुरुवात्म दैव आत्मा अपना अपना आत्मा से भी ज्यादा प्यार करना, और
भगवान से भी ज्यादा मानना। अगर भगवत धर्म अर्थात तत्व ज्ञान को प्राप्त करने का इच्छा है, अगर दिव्य ज्ञान तत्व ज्ञान प्राप्त करने का इच्छा है, तत्रो भगवतानु धर्मानु शिक्षित गुरुवात्म दैवतम, भगवत अभिन्न विग्रह गुरुपाद पद्म से, ये भगवत तत्व विज्ञान जो है, भगवत धर्म जो है, शिक्षा करना है। कैसे कैसे शिक्षा करें? बोले अमायाया अनुवृत्ता, निष्कपट रूप से। अमायाया अनुवृत्ता, अनुवृत्ता मतलब, अनुवृत्ता मतलब गुरुजी जैसे ऐसे कह रहे हैं, आचरण दिखा रहे हैं, ऐसा करना पड़ेगा। अमायाया विदाउट एनी डुप्लिसिटी, अंदर में कोई कपट भाव नहीं होनी चाहिए। अमायाया अनुवृत्ता, और गुरु जी का पदांग को अनुसरण करना इन टोटो, टोटली कोई एक्टिंग नहीं चलेगी। अमायाया अनुवृत्ता जो इस तुष्यत आत्मा आत्मदो हरि, जो इस तुष्यत आत्मा, इसमें आत्मा प्रशांति भाव को प्राप्त करता है। अमाया अनुवृत्ता जो इस तुष्यत आत्मा आत्मदो हरि, साक्षात भगवान, साक्षात भगवान परमात्मा अखिलेश्वर, जो सामान्य सेवा को बहु मानता है, बहु सामान्य सेवा को ठाकुर जी बहुत मानते। अरे इतना सेवा किया मेरे को, सिद्धमय विप्रो का पास कुछ नहीं है, टूटा हुआ चावल वो अपना कपड़ा में बांध कर अपना दोस्त दारिका नाथ का साथ देखा करने गया। भगवान इतना प्रसन्न हुआ, इतना प्रसन्न हुआ कि कह नहीं सके। अनुपी भक्तो पुरतम, सामान्य चीज, अति सामान्य, खूब सामान्य, अत्यंत सामान्य वस्तु भक्तों के द्वारा अगर अर्पित होते रहते होता है, भगवान इसको बहु मानता है। अरे कितना सेवा किया, भगवान बहुमानन करता है, बहुत मानता है, अरे कितना सेवा किया, ऐसा भगवान है ठाकुर जी, ऐसा ही दयालु है। तत्रो भगवतानु धर्मानु शिक्षित, भागवत धर्मों का जो तत्व विज्ञान अगर प्राप्त करना है, गुरुवात्म दैवता अभिन्न, भगवान का अभिन्न विचार करके गुरु का सेवा करना, और अमाया अनुवृत्ता उसके आदेश को पालन करना, जिसके द्वारा जो इस तुष्यत आत्मा आत्मदो हरि, इसके द्वारा आत्मोदान करने वाले, इसके द्वारा आत्मोदान करने वाले भगवान ठाकुर जी प्रसन्न हो जाते। ना हम इज्जा प्रजातिभ्याम, ना हम इज्जा प्रजातिभ्याम तपसोपशमेन वा तुष्येयम सर्वभूतात्मा गुरु शुश्र सया यथा। ये कोई सामान्य बात नहीं है, कितना सुंदर विचार बताया। देखो काल ये सब विचार हो रहा था, इसमें देखा गया जब गुरु वैष्णव का कृपा भरपूर हो जाते और भगवान का कृपा भी हो जाए, तब तो कुछ चीज जिंदगी में अधूरा नहीं रह जाए। किम अलभ्य त्वयि प्रसन्ने, शास्त्र में बताया गया भगवान, किम अलभ्य त्वयि प्रसन्ने, अगर आपको रिझाने में, अगर आपको रिझाने में मैं समर्थ हूं तो क्या कुछ बाकी रह जाएगा, क्या कुछ बाकी रह जाएगा, कुछ नहीं बाकी रहेगा, सब मिल जाए, सब सबके सब, सबके सब मिल जाएगा।
ऐसा करके गुरु सेवक को कितना सम्मान दिया महाप्रभु। देखो विचार करके देखो, गुरु सेवक है मानो जी अमार, गुरु सेवक को अपना सेवा में लगाना ये संभव कदापि संभव नहीं। गुरु सेवक को अपना सेवा में लगाना संभव नहीं। इस तरफ ये विचार है, दूसरी तरफ ये विचार है, आज्ञा गुरु नाम ही अविचार्य परणीय। गुरु का जो आदेश है, आज्ञा है, इसका ऊपर विचार नहीं करना। गुरु जी का जो आदेश है ये आज्ञा का ऊपर कभी विचार नहीं करना। अगर इसका ऊपर आप अपना बुद्धि को लगाते जाओ तो दिव्य ज्ञान प्राप्ति होना संभव नहीं। ये भागवत जी का जो हमने श्लोक बोला सुबह सुधा में विप्रो का ही जो प्रसंग है इसमें बताया, न हम इज्जा प्रजादिभ्यम, भगवान स्वयं नाम स्वयं भगवान सुदामा विप्र जी को कह रहे हैं, न हम इज्जा प्रजातिभ्यम तपस उपशमे नुभा तुष्यम सर्वभूत आत्मा गुरु शुष्यो सया जाता। गुरु सेवा के द्वारा हे उद्धव, हे सुदामा विप्रो, हे दोस्त, गुरु सेवा के द्वारा मैं जितना प्रसन्न होता, जितना प्रसन्न हो जाता, उतना प्रसन्नता मेरा जिंदगी में आता नहीं। कुछ भी आप करो, नाम इज्जा पूजा करो, प्रजातिभ्यम संसार धर्म पालन करो शास्त्रों के मुताबिक, नाम इज्जा प्रजातिभ्यम तपसो उपशम ही नवा, तपस्या करो, उपशम करो, बहुत कुछ करो मठ में रह, तुष्य हम सर्वभूतात्मा गुरु शिष्य सह्य। गुरु सेवा के द्वारा जितना प्रसन्नता आता है मेरा जिंदगी में, इतना प्रसन्नता कभी किसी भी हालत से आ नहीं सकता। इसीलिए महाप्रभु जी ने प्रश्न रख दिया सर्वम भट्टाचार्य को, क्या करना चाहिए? ये तो मैंने उभय संकट में फंस गया, डिलेमा। गुरु आज्ञा किया उल्लंघन, गुरु जी का आदेश का उल्लंघन करना उचित नहीं। दूसरा बाजू जो है गुरु का ही जो उल्लंघन का उचित नहीं, और एक तरफ गुरु जी आदेश दिए हैं, आदेश को उल्लंघन करना उचित नहीं है, और दूसरा तरफ गुरु सेवक मेरा मानना है, इसको देखे अपना सेवा कराए, ये भी उचित नहीं। क्या करना चाहिए? सर्वम भट्टाचार्य जो जे इच्छा करके, भगवान सभी जानते हैं फिर भी बताया, ना हम इज्जा प्रजातिभ्यम, जो बताया गुरु सेवा के द्वारा जितना प्रसन्न होता हूँ, इतना प्रसन्नता मेरा जिंदगी में आने का कोई सवाल है नहीं, इतना प्रसन्न। तो आज्ञा गुरु नाम ही अविचार्य पालनीय, सर्वम भट्टाचार्य जो ने महाप्रभु जी को बताए, प्रभु गुरु आज्ञा उल्लंघन करना उचित नहीं। आज इसका सेवा ले लो, आप इसका सेवा ले लो, ऐसा करके सेवा किया। संत महात्मा का काम क्या है? संत महात्मा का काम क्या है? ना अज्ञान अंधेरा जो है उसको काट के फेंकना। संत महात्मा का यूटिलिटी क्या है? भागवत में शास्त्र में चैतन्य चैतन्य में बताया, साधु संघ जन्म मिल हय साधु संघ, कृष्ण भक्ति जन्ममूल हय साधु संघ, कृष्ण प्रेम जनने त्यो है मुख्य अंग, बामन गोस्वामी माँ इसका व्याख्या किया, इसीलिए उसको प्रसंग उठाया, बड़ा भारी सुंदर व्याख्या किया। कृष्ण भक्ति जन्म मूल रूट कॉज ऑफ कृष्ण भक्ति, कृष्ण भक्ति जन्ममूल है साधु संघ, तो ठीक है, लेकिन कृष्ण प्रेम उत्पन्न होने में ये सबसे बड़ा चीज है।
কৃষ্ণ ভক্তি জন্মমূল হয় সাধুসঙ্গ। কৃষ্ণ প্রেম জননে তেহ মুখ্য অঙ্গ, কৃষ্ণ প্রেম প্রাপ্তি করতে কে রাস্তে পে এই সবসে বড় মুখ্য সাধন হ্যাঁ উপায় হ্যাঁ সাধুসঙ্গ, এসে বড়কর নেই হ্যাঁ। সাধুগুরু বৈষ্ণব কাজ সঙ্গ করতে কাজ ইয়ে মতলব হ্যাঁ কি আপনা অন্দর মে জিতনা সারে ব্যাসন হ্যাঁ অজ্ঞান হ্যাঁ উসকো কাটকে ফেঁকো। এসা নেই কি সাধুসঙ্গ কাজ নাটক, সাধুসঙ্গ করতে কাজ নাটক রচায়ে ও অন্দর মে যাহকে তাহা এসমে কবি ফল ফল নেই মিলে। অত দুঃসঙ্গ মুসিজ্জ সৎসু সত্যি সজ্জিত বুদ্ধিমান সন্ত এব অশ্ব ছিন্দন্তি মন ব্যাসঙ্গম উক্তিভি। সৎসঙ্গ কেউ করনা চাই বলে ইয়ে অন্দর মে জিতনা সারা ব্যাসন হ্যাঁ ইসকো কাটকে ফেঁক দে, ইসিলিয়ে জরুরি হ্যাঁ সাধুসঙ্গ। কাল ইয়ে চর্চা হো রা থা গীতা সে না দত্তে কসচিত পাপম ন চৈব সুকৃতিম বিভুম অজ্ঞানেন আবৃতম জ্ঞানম তেন মুহ্যন্তি অন্তভা। ইসমে হর হালত মে গলত সমঝনে কা চান্স হ্যা কিন্তু এক তরফ হাম কে রে কি ভগবান কে ইচ্ছা কা বিনা এক পেড় কি পত্তা ভি হিলতে নেই, দূসরে তরফ কে রে কি নদত্ত কসি পাপ পুণ্য কিছু ঠাকুরজি গ্রহণ করতে নেই, এ কন্ট্রাডিক্টরি লগতা হ্যা বিরোধ আহ এসে। আব জব আপ কে রে কি দুনিয়া কাজ তাম চিজ মদ ভয়াত বাতি বাত সূর্যস্তপতি মদ ভয়াত হ্যাঁ মৃত্যুশ্চরতে মদ ভয়াত এসা কে রে, আর দূসি তরফ কে রে কি ঠাকুরজি কাজ কই ইচ্ছাই নেই পাপ পুণ্য কিছু গ্রহণ করতে নেই। বিভু কব বিভু বস্তু আমারা পাপ পুণ্য লেনে কে লিয়ে তৈরি ক্যা করে কি কি ভগবান কিছু কো পাপ করতে কে লিয়ে ইয়া তো পুণ্য করতে কে লিয়ে কবি নেই বোলা আদেশ নেই দিয়ে, এ তো আপনা মনমানি কর্মফল কা অনুসার আপনা ভোগ বৃত্তি হ্যাঁ এনজয়িং মুড হ্যাঁ ইসিলিয়ে আপনি আপনি কর্মফল কর্ম করতে রেতে আর কর্ম কা ফল বি জরুরি হ্যাঁ ফল তো মিলতে কই ভি কর্ম উল্টা সিধা ভালা বুড়া যো ভি কর্ম উসকা কর্মফল পরমাত্মা অন্দর মে বৈঠা হুয়া তো না দত্ত কসুচিত পাপ ন চৈব সুকৃতি বিভুম, ভগবান কিছু কা পাপ পুণ্য লেনে কে লিয়ে থে ব্যস নেই কবি লেতে নেই ক্যা করে। ভগবান ভক্তিমন ঠাকুর কে রে কি ভগবান তমাম বদ্ধ জীব কো জিতনা সারে জীবাত্মা হ্যাঁ অনন্ত ব্রহ্মাণ্ড মে সব জীবাত্মা কো এক স্বাতন্ত্রতা, এক স্বাতন্ত্রতা নামক এক রত্ন দিয়া হ্যায় ভগবান তমাম বদ্ধ জীব কো এক স্বাতন্ত্রতা নামক এক অমূল্য রত্ন দিয়া হ্যায় স্বতন্ত্রতা নামক এই রত্নকে দ্বারা আপনা স্বতন্ত্রতা মতলব স্বাধীন জব ভি আল্টিমেটলি কন্ট্রোলিং মে হ্যায় ভগবান কা ফির ভি স্বাধীন তো হ্যাই আপনা মনমানি কুছ করনে চায়। চেতন আত্মা কা অন্দর মে চেতন আত্মা কা অন্দর মে আপনা পসন্দ অপসন্দ অ্যাকশন বিচার ইয়ে জরুর হে, চেতন বস্তু কা যো বিচার হ্যায় চেতন বস্তু উসি কো কাহা যায় ইসকা আপনা ইচ্ছা হ্যায় ইচ্ছা হ্যায় আপনা কর্ম করনে কা শক্তি হ্যায় সিদ্ধান্ত ইয়ে জরুর, নাই তো চেতন বস্তু সে চেতন বস্তু সে চেতন আত্মা সে আগার ইচ্ছা ক্রিয়া ভাব ইসকো ছিন লে তো স্বতন্ত্রতা বলকে কোই অর্থ নেই নিকালেগা।
तो स्वतंत्रता बोल के कोई अर्थ नहीं निकलेगा, क्योंकि स्वतंत्रता छीन लिया। इसीलिए भगवान कभी किसी जीवात्मा का ऊपर दावा नहीं डालते, इसीलिए भगवान किसी जीवात्मा का ऊपर जोर जबरदस्ती दावा नहीं डालते। ये जो रत्न दिया है, साधिनाता नामक रत्न दिया है, भगवान का कहना है तू चेतनमय वस्तु है, मेरे से ही तेरा उत्पन्न हुआ है, ममई वंश जीवो लोक जीवो तो सनातना, मैं देखना चाहता हूं कि तू अपने आप मेरा ओर बढ़े, तू अपने आप मेरा ओर बढ़े, और अंतिम में गुरु सेवा वैष्णव सेवा करते करते ठाकुर सेवा करते करते तेरा तमाम जीवन जिंदगी गुरुमय हो जाए। हम कभी तेरे को ये कष्ट दुख में संसार में फेंका नहीं, संसार तो तैने तैयार किया, हमने संसार कुछ नहीं किया, संसार में फेंका नहीं तेरे को, संसार तो तय नहीं किया, जोर जबरदस्ती किया। ना आदत्त कस्यचित पापम न चैव सुकृतिम विभुः, अज्ञानेन आवृतम ज्ञानम तेन मुह्यन्ति, अज्ञान के द्वारा मोहित होने का कारण दिव्य ज्ञान जो हृदय में छुपा हुआ है ये अप्रकाशित है। दिव्य ज्ञान संपत्ति हृदय में जरूर है लेकिन अप्रकाशित है, प्रकाशित नहीं। भगवान अगर जीवात्मा सार जीवात्मा को ऊपर दबा डाले, जोर जबरदस्ती करे, तो ये एक तो आनंदमय विलास है भगवान का, ये हो नहीं पाएगा। अपने आप जीवात्मा भगवान आई कैन गो टू यू, आई कैन सर्व यू, अपने आप जीवात्मा सारे भगवान के सेवा में लगे, अपने आप जोर जबरदस्ती के द्वारा चेतन धर्म का नाश होता है, जोर जबरदस्ती नहीं चलता। न आदत्त कस्यचित पापम न चैव सुकृतिम विमुः, अज्ञानेन आवृतम ज्ञानम तेन मुह्यन्ति यन्त्वा, अज्ञान के द्वारा मोहित है इसलिए जीवात्मा का अंदर में ज्ञान प्रकाशित नहीं देखा जाता। क्या किया जाए, जगत का ये जड़ जगत का माया देवी का जो एग्जीबिशन है, ये जड़ जगत में माया देवी का जो एग्जीबिशन है, रूप रस शब्द स्पर्श गंध का जो पांच है नो जो सब एंजॉयमेंट है, ये जीव भोगना चाहता है, यही बंधन का कारण है। श्रीमद् भागवत जी महापुराण में भी ऐसा मापिक श्लोक देखा जाता है। भागवत जी महापुराण 6 कैंटो 16 चैप्टर एंड 11 श्लोक, गीता का जो ये जो लिखा हुआ है ये ऐसा ही दिखा पा, और एक श्लोक गीता में भी भगवत जी महापुराण में भी ऐसा ही है। नादत्त आत्मा ही गुणम न दोषम न क्रियाफलम, न आदत्त आत्मा ही गुणम न दोषम न क्रियाफलम, उदासीन बदासीन परावरो दृग ईश्वर, न आदत्त आत्मा ही गुणम न दोषम न क्रियाफलम, उदासीन बदासीन परावरो दृग परावरोद्रिक ईश्वर। इसका माने ये है आत्मा आत्मा वस्तु आत्मा कभी सुख दुख जिसका त्रैकालिक कोई अस्तित्व नहीं है, सुख दुख इसका त्रैकालिक कोई अस्तित्व नहीं है, त्रैकालिक कोई अस्तित्व नहीं है, जो सुख दुख कुछ नहीं है। आत्मा सुख दुख अथवा कर्म फल जनितो कुछ फल कुछ ग्रहण नहीं करते, इसके
आत्म वस्तु कभी नहीं गुण करते, ऐसा चिन्मय वस्तु ज्ञानमय वस्तु ये आत्म वस्तु कभी ये सब ग्रहण नहीं करते उदासीन। आत्मा निर्मल वस्तु है, जिसका ऊपर हमने आरोप किया, आत्मा का ऊपर आरोप कर दिया माया के कारण, आत्मा को आरोप किया एट्रीब्यूटेड आत्मा सुख दुख अथवा कर्मफल कुछ नहीं ग्रहण करती, क्योंकि सुख दुख ये सब जो चीज है इसका कोई त्रैकालिक अस्तित्व तो नहीं है। पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर का बैकग्राउंड में इसका कोई स्टेबिलिटी नहीं है। जिस जीवात्मा का जिंदगी में जिस जीवात्मा का जिंदगी में जो चीज अनुकूल लगता है अच्छा लगता है उसको बोला है सुख। जो जीवात्मा का जिंदगी में जो चीज कष्ट महसूस होता है कष्ट देता है इसको दुख बोलता है। असलियत में सुख दुख को बोल के कुछ चीज है ही नहीं। अप्राकृत सुख दुख है, प्राकृत सुख दुख बोल के अस्तित्व है नहीं। नादत्व आत्मा ही गुणम न दोषम न क्रियाफलम उदासीन बदासीन पराबर दृग ईश्वर। ऐसा करके देखा, विचार करके देखा है ये आत्मवस्तु का कोई वैषम्य नहीं है। आत्मवस्तु का अंदर में कोई वैषम्य नहीं है। वैषम्य कोई यू नो जिसको बोलता है डुप्लीसिटी, आत्मवस्तु का अंदर में कोई भेदभाव नहीं है। भेद बतावे तुलसीदास जी बताया शिष्य को ये तद वस्तु ये अतद वस्तु भेद बतावे। तुलसीदास जी भेद बता, भेद मतलब ये तत्व वस्तु है ये अतत्व वस्तु है। ध्यान देना ये तत्व वस्तु है ये अतत् वस्तु है। ऐसा करके विचार गुरु जी बताते हैं। ऐसा बताते बताते सदगुरु का कृपा के द्वारा शिष्य भी ज्ञानमय अवस्था को प्राप्त करता है। दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित हो, इसी बात को खुलासा किया 16 नंबर श्लोक में। ज्ञाने न तु तज ज्ञानम जेसाम नसितम आत्मना तेसाम आदित्य वज ज्ञानम प्रकाशयति तत्परम। जिनके अंदर में आत्मविश्वास ज्ञान दिव्य ज्ञान प्रकाशित हुआ, स्वाभाविक रूप में अज्ञान चला जाता है, अज्ञान नहीं रहता। जिसका अंदर में आत्मविषय ज्ञान प्राप्ति करने के बाद अज्ञान पूरा चला गया, अज्ञान विनष्ट हो गया, इन लोगों का हृदय में आत्मज्ञान जैसे सूरज उदित होता है, सूरज जैसे उदित होता है आसमान में, ऐसा ही आत्मज्ञान सूर्यवत परम आत्मज्ञान सूर्यवत परम तत्व के प्रकाश कर देता है। आत्मविषय ज्ञान के द्वारा अज्ञान पूरा हट गया। जिन लोगों का जिंदगी में ये लोगों के लिए ये आत्मज्ञान है आसमान में सूर्य का मापिक तत्वों को प्रकाशित करता है। जैसे उदाहरण दिया सूर्य सब प्रकाश वस्तु, सूर्य प्रकाशित होने का बाद सूर्य क्या रस्सी से सूर्य का लाइट से तमाम दुनिया का दर्शन हो सकता। और सूर्य को भी खोद देखोगे, सब प्रकाश वस्तु है ना सूर्य, स्वयं सूर्य को देखोगे
एट द सेम टाइम सूर्य को देखने का साथ साथ जगत का जितना सारे प्रकाशित वस्तु है सारे नजर में आएगा। ज्ञाने न तु तज ज्ञानम जेसाम नसीदम आत्मनः तेसाम आदित्य आदित्य बौज ज्ञानम प्रकाशयति तत्परम। इसका आधार में प्रकाशित हो जाएगा। जेसाम तू जिन लोगों के लिए तत् अज्ञानम अज्ञान जेसम तू है नो इधर बताया ज्ञाने ज्ञाने न तू तज अज्ञानम ज्ञाने न तू तज अज्ञानम जेसम नसीदमात्मनः दिव्य ज्ञान के द्वारा जिसका अज्ञान हट गया है तेसाम आदित्य बौज सूर्यों का मापिक ज्ञान प्रकाशयति तत्परम। दिव्य ज्ञान हृदय में प्रकाशित हो जाता है। इसके बाद बताया गच्छन्ति उपर गच्छन्ति अपुनरावृत्तिम ज्ञानो निर्धुतो कल्मषः। इसका पहले बताया एक लाइन तज बुद्धयोस्तदात्मनः स्तन्निष्ठास्तत्परायणः। पहले का लाइन ये है तद बुद्धयोस्तदात्मनः स्तन्निष्ठास्तत्परायणः गच्छन्ति अपुना अपुर गच्छन्ति अपुनरावृत्ति ज्ञानो निर्धुतो कल्मषः। ज्ञानो निर्धुतो कल्मषः मतलब है आत्मज्ञान के द्वारा जिन लोगों का हृदय से संसार का मोह किसे संसार छायाबाजी प्राय भक्ति में कीर्तन में लिखे किसे संसार छायाबाजी पार कहाँ का संसार है ये किसे संसार छायाबाजी किसे संसार छायाबाजी पार यहाते ममता कोरी बिथा दिन जाए भक्ति में कीर्तन में लिखा है तद बुद्धयोस्तदात्मनः तन्निष्ठास्तत्परायणः गच्छन्ति अपुनरावृत्तिम ज्ञानो निर्धुतो कल्मषः। अब सोचो ज्ञानो निर्धुतो कल्मषः मतलब आत्मज्ञान के द्वारा जिन लोगों का हृदय से संसार का लिए जो मोह है संसार नामक मोह उतर गया इसीलिए ज्ञानो निर्धुतो कल्मषः तदात्मनम। ये सब जो व्यक्ति है जे लोगों का आत्मबोध जे लोगों का देहात्मबोध ये शरीर में मैं मेरा ये शरीर में ही मैं मेरा बुद्धि अगर रहता है तो असंभव है भजन ज्ञान प्राप्ति करना असंभव है। ज्ञान निर्धुतो कल्मषः तत्परायणः मतलब जे भगवत भगवान जे लोगों का परम गति भगवान छोड़ के कुछ चीज नहीं जानता तन्निष्ठ मतलब भगवान में ही निष्ठा है भगवान आदेश में भगवान में ऐसा बताया गया कि ज्ञाने न तू तज ज्ञानम जैसा नसीदमात्मनः तेसा ये लोग के लिए सूर्य जैसा आसमान में उदित होता है सब प्रकाश वस्तु ऐसा ही दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित हो ऐसा हो जाता है। और तद्बुद्धयोस्तदात्मनः तन्निष्ठास्तत्परायणः गच्छन्ति अपुनरावृत्तिं ज्ञानो निर्धुतो कल्मषः। जिन लोगों के लिए हृदय में निश्चयत्व का बुद्धि इस परम पुरुष में प्रविष्ट होके समा गया
जिन लोगों का अंदर में आत्मभाव जागरूक हुआ, जिन लोगों का हृदय में भगवान के लिए ही निष्ठा है और किस चीज के लिए नहीं, ऐर ये भगवान जिसका परागति भगवान छोड़ के कुछ जानता ही नहीं, भगवान ही इन लोगों का परम गति है, परम गति भगवान, ऐसा मापिक जो है एवं विषय अनुरक्ति विषय और अनुरक्तिर है ना ए लोगों का लिए भगवान बताया, ए लोगों के लिए आर शरीर धारण करने का जरूरी है नहीं, ए लोगों को शरीर पकड़ने का दरकार नहीं। दिव्य जन्म कर्म चौमे एवं जो व्यक्ति तत्वतः त्यक्ता देहम पुनर्जन्म नैति मामति स्वर्जुन, पहले बताया था। और यह बताया देखो, जिसका मन समा गया भगवान में, जिसका निष्ठा है भगवान में, भगवान छोड़ के जीना नहीं चाहता, ये लोग क्या करे, ये लोग के लिए क्या है, गच्छन्ति अपुनरावृत्ति, उसको जन्म लेने का अपुनरावृत्ति मतलब और आने का दरकार नहीं जगत में, गच्छन्ति अपुनरावृत्ति ज्ञानो निर्धुत कलमसा, पहले भी बहुत बार बताए गीता में ही आया, नहीं ज्ञानेन सदृश्यम पवित्रमी विद्यते, पहले बताया था याद करके देखना, नहीं ज्ञानेन सदृश्यम पवित्रमी विद्यते, ऐसा बताया, आप धीरे धीरे विचार करना। 18 नंबर श्लोक, इसमें बहुत सारे कंट्रडिक्शन हैं, बहुत सारे आदमी उल्टा पलटा प्रश्न करते हैं, ये सब विद्या अभिनय संपन्ने ब्रह्मणे गोवी हस्तिनी सुनी चैव शप्याके च पंडिता समदर्शिना, विद्या विनय संपन्ने, विद्या ददात विनयम, ये लिखा है नीति शास्त्र में, जो वास्तविक विद्वान है वो विनय जरूर है, लेकिन अप्राकृत जगत का हरि कथा अगर बोलने जाए उस समय अगर कोई अप्राकृत जगत का अप्राकृत जगत का जो अप्राकृत विषय बोलने जाए उसमें अगर कोई कपट व्यक्ति उदाहरण दे, काय मने वाक्य कार्य उद्वेग न दिवे, ये उचित नहीं, क्योंकि आपको भगवत भजन कराने के लिए आपको भगवत भजन कराने के लिए हमको इतना कड़वा बोलना पड़ा, कठोर वाणी बोलना पड़ा, आपको भगवत भजन कराने के लिए, हमारा कोई सेल्फ इंटरेस्ट नहीं है, अपना कोई स्वार्थ नहीं है, आपको भगवत भजन में लगाने के लिए हमको इतना कठोर वाणी बोलना पड़ा, पापा जी ने बताए, हमने कष्ट दिया। और कोई अगर ऐसा बोले कि काय मन वाक्य करे उद्वेग न दिवे, ऐसा बोल के सत्य प्रवचन छोड़ दिया, ये ठीक नहीं, केशव उसी महाराज व्याख्या कर रहे हैं। जो भी है, विद्या ददाति विनयम, ये ठीक बात है, इसका मतलब ये नहीं कि प्रभुपाद जी कड़ा प्रवचन देते थे, प्रभुपाद का अंदर विनय नहीं था, या तो विनय नहीं तो विद्या भी नहीं है, ऐसा नहीं बोल सकता। केशव गोस्वामी महाराज इतना कठोर बताते थे, ओ सो ये विद्या नहीं थे, ये विनय भी नहीं है, विद्या भी नहीं है, ऐसा बोलना उचित नहीं है। बहुत बड़े विद्वान हैं, काल हमने ये उदाहरण भी दिया था ना, एक पूरी महाराज जी, भक्ति प्रसाद पूरी महाराज, जिसका कोई एडुकेशनल क्वालिफिकेशन नहीं है, अपना वृद्धांगुली का जो टिप है ये साइन है, साइन करना नहीं जान, ये रेवेंसा कॉलेज में
कटक रेवेंस कॉलेज में प्रवचन दिए तो सारे जितना सारे प्रोफेसर है पीएचडी है बोले ये महाराज किस चीज का ऊपर पीएचडी किए है, किसी किसी में हंसते रह गए। बोले यही यही पावर है हमारा पोपात का, यही पावर है हमारा पोपात का, इतना महिमा है। जब पंगुंग लंघत गिरिम, ये तो भगवत भजन में जो भगवान का भजन करता है गुरु वैष्णव का अनुगत्व में, और गुरु का भी इतना पावर है शिष्य का अंदर में भरपूर पावर दे दे, गुरु की वाही केवलम। विद्या बिना संपन्ने ब्राह्मण ब्राह्मण गोवि हस्तिनी सुनी चैव सप्याग स्वपाके च पंडित हा समदर्शिना। भगवान ने इधर बताया ये समदर्शी है। समदर्शी का विषय में पहले भी काल भी बताया था। समदर्शी मतलब हर जीवों का अंदर में भगवत का भगवान का अस्तित्व, भगवान का अस्तित्व का अनुभूति करना। हर जीवों का अंदर में भगवत भगवत परमात्मा का रूप में भगवान है, ये विचार हृदय में अगर बैठ जाए इसको समदृष्टि बोला जाता है। अगर ऐसा समदृष्टि जिंदगी में आ जाए किसी को मारने के लिए इच्छा ही नहीं हो। कोई अगर मारने आए तो उसको भी मारने के लिए इच्छा नहीं पैदा होता। जैसे हमने एक उदाहरण दिया बहुत दिन पहले, परम पूज्य बात भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज, जो भक्ति सिद्धांत तो सरस्वती गोस्वामी महाराज जी का शिष्य है, सिद्ध स्वरूप प्रभु पहले ब्रह्मचारी ना, और भक्ति विवेक भारती गोस्वामी महाराज, भक्ति विवेक भारती गोस्वामी महाराज फोपा जाने का बाद भक्ति विवेक भारती गोस्वामी महाराज जी का साथ ये रहा करते थे। इतना ही नहीं, भक्ति विवेक भारती गोस्वामी महाराज सारे मठ जो है पुरी में कलकत्ता में जहाँ जहाँ नवद्वीप में सारे मठ दे के गया, सिद्धांत जी महाराज को दे दिया। ऐसा प्रचेष्टा जो है विरल है, अक्सर देखा जाता है गुरुजी शिष्य को ही दे जाता है, ये देखे गया। इस सिलसिले में एक बात याद हो गया, जो कुछ शिष्य है भक्ति विवेक भारती गोस्वामी महाराज का, इस शिष्य कहने कहलाने का लायक नहीं है, इन लोगों ने सिद्धांत जी महाराज का ऊपर ईर्ष्या किया कि गुरुजी दे दिया सारे मठ, शिक्षा गुरु मानते थे महाराज जी, शिक्षा गुरु मानते थे भक्ति विवेक भारती महाराज जी को, और आचार्यों का काम कर रहे, भक्ति विवेक भारती में चला गया जगत से, आदेश करके गया। और भक्ति विवेक भारती महाराज जी का दो एक शिष्य है जो शिष्य कहलाने का लायक नहीं है, सिद्धांत महाराज जी से संन्यास लिया था और बाद में कपट बन गया। महाराज जी बार बार बोला आप संन्यास लिया आपका उचित नहीं है कि ये विधवा रमणी का घर पे जाना, आप संन्यास लिया ना आपका उचित नहीं है, ये विधवा रमणी का घर में जाना ये उचित नहीं है। सन्यासीर अल्पो दोष सर्वलोके गाय, महापू जी ने बताया एक सन्यासी का जरा सा भी कुछ नहीं है फिर भी कुछ नहीं है फिर भी कुछ, बस सन्यासी अल्पो दोष सर्वलोके गाय, सन्यासी का जरा सा भी दोष हुआ तमाम दुनिया निंदा करे। इसलिए सन्यासी ब्रह्मचारी का आचरण जो है ये उभयमुखी, बोत वे मतलब अंतर में निष्ठा, अंतर में निष्कपट भाव रख के सेवा करना, बाहरी दृष्टि में कोई आदमी मेरे को गलत ना समझे ऐसा विचार करके चलना। मेरा बात समझ में नहीं आया आपका?
कोई अगर उंगली उठा के कहे तो ये सन्यासी के लिए उचित नहीं है। इसलिए सावधानी रहना, कुछ भी नहीं है सन्यासी, कुछ अन्याय किया नहीं फिर भी अन्याय। महाप्रभु जी ने इतना सावधान कर दिया, महाप्रभु जी ने इतना सावधान कर दिया, कुछ भी नहीं किया छोटा हरिदास, फिर भी कुछ भी किया। अंदर में अगर एंजॉयिंग मूड, भोग करने का जरा सा भी गंदगी है, भगवत भजन हो नहीं पाएगा, भगवान फेंक दे। चैतन्य महाप्रभु फेंक दिया, किसको? छोटो हरिदास को। इस बात को ख्याल रखते हुए मैं भजन में आगे चलने का कोशिश कर रहा हूं। जगदानंद पंडित जी ने बताया, यदि अगर गौरांग महाप्रभु का भजन करना चाहते हो तो आपको सावधान होना चाहिए, आपको इतना सावधान होना चाहिए कि कुछ भी नहीं फिर भी कुछ हो सकता, कुछ भी नहीं हुआ फिर भी लोग निंदा कर सकता, ऐसा भी नहीं उचित है। गोरा रामी मुखे बोली ले नहीं चले, गोरार आचार गोरार विचार लोई ले फल फले, गोरार आचार गोरार विचार लोई ले फल फले, लोग देखानो गोरा भजा तिलक मात्र धरी गोपनते अत्याचार गोरा धर चुरी। यदि प्रणय रखते चाओ गौरांगे शने, यदि प्रणय अगर गौरांग महाप्रभु के साथ अगर प्रीति का संबंध बनाना चाहते हो, अगर गौरांग महाप्रभु के साथ प्रीति का संबंध बनाना चाहते हो तो क्या करना चाहिए? यदि प्रणय रखते चाओ, यदि प्रणय रखते चाओ गौरांगे शने, छोटो हरिदासर कथा थके जान मने, छोटो हरिदासर कथा थके जान मने, अगर तुम गौरांग महाप्रभु के साथ प्रीति का संबंध बनाना चाहते हो तो जरूर आपको छोटो हरिदास का जो पनिशमेंट है याद करना चाहिए। हम उस खानदान का है, जिस खानदान में भक्तिमय ठाकुर प्रभुपाद, केशव गोस्वामी महाराज, भक्तिमय पुरी गोस्वामी महाराज, केशव गोस्वामी महाराज, सिद्ध भक्ति सिद्ध, ये सब है खानदान, सब ज्वेल, सब ज्वेल है ये खानदान में। लोग जो आचरण है हमारा अंदर में, ये सब आचरण आना चाहिए। गुरु जी का से मुखारा बिंदु से, गुरु जी का सी मुखारा बिंदु से सुने हैं, पहले सुना। जे एक दफे गुरु जी अपना कमरा में बैठकर किताब का काम कर रहा है, एडिटिंग का, प्रूफ रीडिंग, और दोपहर का टाइम प्रभुपाद जी चिल्ला रहा है, कोई नहीं है क्या। आ गुरु जी ब्रह्मचारी परमानंद पूर्णमानंद ब्रह्मचारी, वो छलांग लगा के दौड़ के गया लाइब्रेरी में, प्रभुपाद थे लाइब्रेरी में, गया तो हैरान होके देखा, अरे कुछ भी नहीं है, अपना पूर्वाश्रम का बड़े बूढ़े जो बहुत उम्र वाली, अपना दीदी बहुत उम्र वाली वृद्धा दीदी बिना कहे इजाजत लिए बिना लाइब्रेरी में घुस गया। आप ओपो चिल्लाना शुरू कर दिया, कोई नहीं है क्या। क्या बात है, गुरु जी जाके दिखारी, हैरान की बात है। देखो अपना माँ की समान भक्तिमय ठाकुर का लड़की है, शरीर छोड़ दी बहुत दिन पहले, बड़े एकदम बूढ़ी बहुत उम्र वाली,
वो बिना इजाजत लिए लाइब्रेरी में घुस गया, अपोवा चिल्ला रहा है। ऐसा आदर्श हो, ऐसा आदर्श हमारा केशव गोस्वामी महाराज के खानदान में होनी चाहिए, ऐसा आदर्श हमारा श्रीधर गोस्वामी महाराज के खानदान में होनी चाहिए, ऐसा आदर्श हमारा भक्ति तो माधु गोस्वामी महाराज के जीवन जिंदगी में होनी चाहिए, ऐसा आदर्श भक्तिपूर्ण पूरी गोस्वामी महाराज की जिंदगी। इसी आदर्श को पकड़े हुए मैं चलने का कोशिश कर रहा, चाहे मर जाए मर मिट जाए फिर भी ये आदर्श को मैं छोड़ने वाला नहीं हूं। हर जीवों का अंदर में भगवान है, हर जीवों का अंदर में भगवान है। गुरु जी का कृपा से इतना जानकारी हो गया, हर जीवों का अंदर में भगवान है, इतना जानकारी गुरु जी का कृपा से हो गया। फिर भी आपको सावधान रहना पड़े। कोई माता जी कमरे में है उसमें मैं नहीं रह सकता। एक दिन का बात है, कालना में बहुत चीप प्रिंटिंग होता, माना होता टाइपिंग होता था। एक आदमी है निहार बाबू बोल के, आज भी वो हमारा काम करता है, बहुत दिन पहले का। एक दफे मैं सुबह 7:30-8 बजे से शाम को 5 बजे तक काम करता था। कभी कभी तो ऐसा भी, और सुबह 8 बजे रात 12 बजे ऐसा भी उदाहरण है। उसको पूछने से वो बोल देगा, अगर फोन आपको दे दे पूछ लो ऐसा हुआ, बोले है रात 12 बजे तक, इतना इंटरेस्ट है किताब का काम पे। एक दफे दोपहर का टाइम, बहुत झंझावात हो रहा है, बहुत झंझावात, इतना झड़ इतना पानी हो रहा है कि पूछो मत। और निहार बाबू मेरे को कह रहा है कि महाराज आप रुको, मैं अपना लड़का को लेने के लिए स्कूल में जाना पड़ेगा। हम बोले हम भी निकल जाए। पर क्यों? बोले हम रह नहीं सकता। क्यों नहीं रह? बोले आपका पत्नी है नीचे ना, तो क्या हुआ वो तो नीचे है। और नहीं हम नहीं रह सकता, हमको जाना पड़ेगा, अगर आप जाओ हम भी निकल जाए, हम भी निकल जाएंगे, रहेंगे नहीं। वो तो हैरान हो गया। फिर अंतिम में वो अपना पत्नी को भेजिए, भेजा आप जाओ लड़का को लेके आओ। ये सब शिक्षा जो है परम पूज्यवाद केशव गोस्वामी महाराज, श्रीधर गोस्वामी महाराज, बहुपात, ये लोग गुरु जी, ये लोगों से सीखा है, सीखने का कोशिश कर रहे हैं। जरा सा भी भूल हो जाए, जिंदगी इतना छोटा है, जीवन में जरा सा भी गलती हो जाए, एक गलती को मेकअप करने का टाइम नहीं मिलेगी। आज जगतवासी मेरे को विश्वास नहीं करेगा, जगतवासी मेरे को विश्वास नहीं करेगा अगर जरा सा भी कुछ हो जाए। इसलिए इतना सावधान रहना पड़ता है। विद्या अभिनय संपन्ने ब्राह्मणे गोवि हस्तिनी सुनी चोई व सप्या सब पाके चौ पंडित समदर्शिना। क्या प्रभुपाद जी पंडित नहीं है? क्या प्रभुपाद जी पंडित नहीं है? क्या प्रभुपाद जी का इस श्लोक का बारे में कोई जानकारी है नहीं? तो प्रभुपाद जी क्यों डर गया? बड़े बहन इतना बूढ़ी उम्र वाली, तो क्यों डर गया? बोले यही तो बात है, अंतर्दृष्टि में समदर्शन, अंतर्दृष्टि समदर्शन मतलब है हर जीवों का अंदर में परमात्मा भगवान का दर्शन करना। जो उद्धव जी महाराज दुर्योधन का पास आने का बाद भी प्रणाम प्रणाम किया। अब आम आदमी कहेंगे अरे दुर्योधन जैसा लक्कर है, बदमाश है, उसको दंडवत करने का क्या दरकार था? उद्धव जी महाराज इसका अंदर में जो भगवान है तो दुर्योधन दुष्ट है, लेकिन दुर्योधन का अंदर में जो परमात्मा भगवान बैठा हुआ है, उद्धव जी महाराज भगवान को दंडवत किए। इसमें कितना बैलेंसिंग आचरण देखो, इसमें कितना बैलेंसिंग, इतने इसमें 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 कितना बैलेंसिंग आचरण देखो। एक बात तो है दुर्योधन समझेगा हम राजा है, हमको एज इट इज सम्मान दिया, जीवे सम्मान दिवे जानी कृष्ण अधिष्ठान, जीवे सम्मान दिवे जानी कृष्ण अधिष्ठान,
किसे अधिष्ठान है, और दुर्योधन सोचा कि हमको सम्मान दिया, चलो कोई बात नहीं, हर कोई को सम्मान देना, और अपने अपना तरफ से कोई सम्मान लेने का कोई इच्छा ही नहीं, यही तो थी नाद विश्वनी चेनो तरह भी सही सुनो अमान्य न मानो दिनो, अपना सम्मान प्राप्ति करने का कोई इच्छा नहीं, दूसरे को सम्मान देने का इच्छा, ये तीनारूपी। अगर ऐसा कोई सिम्टम किसी संत महात्मा में है तो वो आग जैसा जलेगा, वो आग जैसा जलते रहेगा, उसका हरि कथा उसका कीर्तन आग जैसा जलते रहेगा, बुझने वाला नहीं है, क्योंकि महाप्रभु का आदेश कभी बेकार नहीं जा सकता। यही हरि कीर्तन का लायक है, हरि कीर्तन का जो क्वालिटी है जगत है ये है। अब ये प्रश्न आता है, क्या आप प्रभुपाद का अंदर में जानकारी नहीं है कि हर जीव का अंदर में परमात्मा ही यही है, तो चिल्लाने का क्या दरकार था, चिल्लाने का क्या दरकार है, वो तो है, लड़की है, सुंदरी लड़की है, कुछ भी है, तो है तो परमात्मा। आचार्यों का काम करो तो समान तो संभाल के चलना पड़ता, आचार्यों का काम करो तो संभाल के चलना पड़ता। कोई माताजी सन्यासी ब्रह्मचारी का स्पर्श ना करे। अब तो ऐसा हुआ, दिन आ गया को आचार्यों को पैर दबा रहा है जननी, माताजी लोग पैर दबा रहा है सन्यासी का, बहुत सारे डॉक्यूमेंट है, ऐसा जमाना आ गया, पैर छू के दंडवत करना ये भी निषेध है। कोई माताजी सन्यासी, कोई माताजी पिताजी का बात ही नहीं, कभी भी किसी को चरण छो के दंडवत करना निषेध है। बावन गोसी माल एक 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 पेपर में लिख के टांग देते थे, चरण स्पर्श करवेन ना, सेवक गुरु जी का आदेश से लिखा, ए चरणे हाथ देवेन ना। आजकल जमाना उल्टा हो गया, सारे सन्यासी ब्रह्मचारी माताजी सब गया, सब पानी में गया, सब पानी में गया, इतना दुर्बुद्धि है, इतना खारा हालत खराब हो गया, कोई मानने वाला नहीं है। भक्ति में ठाकुर जी ने बताए, ऐसा ऐसा सिम्टम ऐसा लक्षण अगर कोई ब्रह्मचारी सन्यासी में देखा गया उसको फेंकना चाहिए, बाहर फेंक दो, लिखा हुआ है, हमने अंग्रेजी प्रवचन में ये बता दिया, और भी प्रकाशित होने वाला है, सम स्पेशल राइटिंग्स ऑफ भक्ति विनोद ठाकुर जल्दी जल्दी प्रकाशित होने वाला है, एडिटिंग चल रहा है। भक्ति विनोद ठाकुर जी ने बताया, ये सब सहजिया व्यक्ति, स्त्री संगी, दुष्ट व्यक्ति, पॉलिटिशियन, सारे बदमाश, ये लोगों को अलग करना चाहिए। भक्ति विनोद ठाकुर बताया, ये लोगों को अलग कर दो, नहीं तो हमारा संप्रदाय का बदनामी हो जाए, अलग कर दो। अच्छा साधु बनना चाहते हो, अच्छा साधु बनना चाहते हो महाराज, ये साधु कुछ नहीं बोलता, बहुत अच्छा साधु है। अरे महाराज, जो साधु ही नहीं है, जो कुछ नहीं बोलता, जो शासन नहीं करता, वो साधु ही नहीं है, वो साधु कैसा कैसा साधु है, जो गाली नहीं देता, जो मारता नहीं, वो कुछ नहीं बोलता महाराज, बड़ा साधु है। हम तो बोले वो साधु ही नहीं, साधु का कर्तव्य है बचाना, मारना नहीं है। अरे करने दो, क्या है, चलो कोई बात नहीं, हम होते तो एकदम है नो कुछ भी कर देते, नहीं तो निकल जाते उधर से, रहेंगे नहीं ये लोगों का साथ, रहेंगे नहीं, कोई संबंध नहीं रखेंगे, मरते दम तक हम ये लोगों का साथ कोई संबंध नहीं जोड़ेंगे, चाहे मर जाए नहीं जोड़ेंगे, चलो कुछ भी करो, जाओ जो इच्छा। प्रश्न आता है साधु का आचरण, विशेष करके जो लोग आचार्यों का काम कर रहा है, सब साधु का, और स्पेशली गौरकिशोर दास बाबा जी महाराज को आचार्य बोला है, परमहंस आचार्य वर्ज,
महाराज ये आचार्य का काम किया, यस ये परमहंस बाबा जी महाराज है, फिर भी हम दंडवत में बोलते हैं परमहंस आचार्य वर्जो, परमहंस आचार्य वर्जो आचार्यों का काम करता है, क्यों हर वक्त शासन करता है, गाली देता है, आचार्यों का काम करके दिखाया जो भी परमहंस है। और विचार ये बनता है कि देखो साधु का जो आचरण, विशेष करके आचार्यों का आचरण, इसमें कुछ भी नहीं फिर भी कुछ भी, इसी सावधानी से चलना है, इसी सावधानी से चलना है। बहुत सारे काउंटलेस इंसिडेंट हो गया, काउंटलेस इंसिडेंट माया मैंने ऐसे महाप्रभु जी ने बताया, दारू प्रकृति हरे मुनोरोपी मन, लकड़ी से बनाया हुआ स्त्री मूर्ति, लकड़ी से बनाया हुआ स्त्री मूर्ति कपड़ा चुपड़ा पेंटिंग करके शोकेस में धर दिया, शोकेस में धर दिया। महाप्रभु कह रहे हैं स्त्री प्रकृति हरे मुनोरोपी मन, स्त्री प्रकृति दारू प्रकृति लकड़ी से बनाया हुआ प्रकृति, ये भी अंदर में खोब उत्पन्न कर दे, सावधानी से रहना हर वक्त सावधानी। इसलिए मेरा कहने का मतलब ये है, ए विद्या बिना संपन्न ब्राह्मण ने गोवि हस्तिनी सुनी चैब सप्ताके च पंडित हा समदर्शिन, जो लोग वास्तव पंडित है वो विद्या विनय संपन्न है, ब्राह्मण में गोमाता में हस्ती में हाथी में कुत्ता में हर जगह परमात्मा भगवान का दर्शन करता है, इसका नाम पंडित है, इसका नाम पंडित है जो हर जीवों का अंदर में भगवान का दर्शन करता है। हर जीवों में अगर भगवान का दर्शन हो जाता तो काल का शोक याद करना, काल का शोक याद करना, काल क्या बताया था, जस्मिन सर्वाणि भूतानि आत्मैव अभूत बिजानता तत्रो को मोह कह शोको एकत्वम अनुपश्यत। जब हर जीवों का अंदर में परमात्मा का दर्शन होने लग जाए, मेरा इष्टदेव का दर्शन होने लग जाए, तब शोक काय बात की, कहां से शोक आएगा, कहां से मोह आएगा, क्योंकि एकत्म अनुपस्थित हर जीव के अंदर में, मेरा अंदर में भगवान है, सबके अंदर में भगवान है, दर्शन होता है, ये समदर्शन है, इसमें कोई विद्वेष नहीं टिकता, इसमें कोई विद्वेष का सवाल ही है नहीं, समदर्शन, कोई मोह, कोई आसक्ति, कोई शोक पैदा होने का कोई सवाल ही नहीं है। पंडित तो वो है, विद्वान तो वो है, विद्या विनय संपन्न ब्राह्मण ने गोवी हस्तिनी, जो समान दर्शन करता है। विद्या जिसका है, विनय जरूर है, विनय मतलब कपट भाव नहीं है, आदमी सोचता है कि विनय मतलब कपट भाव, कपट भाव नहीं है, विनय मतलब जिसका हृदय में प्रतिष्ठा का कोई आशंका गंदगी नहीं है, बिल्कुल नहीं, ओ तिनाद भी पोपा जी ने बताए। और हम किसको तिनाद भी सोचते हैं, महाराज दंडवत हैं आप इधर बैठो महाराज, एक कपट व्यक्ति को हम तिनाद भी सोचते हैं, हम इतना अकलमंदी है, इतना बदमाश जो तिनाद भी किसको बोले इसको मालूम नहीं, हम सोचते हैं कि ये इतना मीठा बोली बोलता है, मीठा मिश्री का छुरी चलाता है, हम सोचते हैं यही वैष्णव है, वो लक्कर है, बदमाश है, उसको फेंको बाहर, वो मीठा छुरी, मीठा मिश्री का छुरी बनाया, मिश्री का अगर छुरी बनाए वो आपको स्टैप करे आप मर जाओगे। नीति शास्त्र में बहुत हुआ, बहुत बातें हैं, उसको विश्वास नहीं करना,
तुम्हारा जीवन जिंदगी खत्म हो जाएगा, पूरा खत्म। विद्या विनय संपन्न, जो विद्या है उसका विनय जरूर है। कड़वा बोलने से भी इसका विनय जरूर है, और किस प्रकार का विनय है वो अपने को तीन आदमी मानता है। प्रतिष्ठा में पेशाब कर देता है, वैष्णवी प्रतिष्ठा सम्मान देनी चाहिए, जरो प्रतिष्ठा तो पेशाब करने वाला चीज है। विद्या विनय संपन्न ब्राह्मण को भी हस्िनी सुनी चाहिए वह सब प्याके चौ पंडित आ समदर्शिन, वो लोग समदर्शन है जो सार जीवों का अंदर में भगवान का दर्शन करता है। इसके बावजूद आचार्य होने का नाते, साधु होने का नाते, ब्रह्मचारी होने का नाते, सन्यास होने का नाते, हम प्रिंसिपल, कुछ प्रिंसिपल है इसको पालन करना चाहिए। कोई आदमी बोलता है महाराज आपका समदर्शन नहीं है, ये लोग के साथ बैठ के एक साथ पुसत पाओ, आचार्यों का ये काम नहीं है। जो भगवान ने विद्या विनय संपन्न ने ब्राह्मण को भी हस्तिनी श्लोक बताया, इसी भगवान ने बताया, क्या बताया, चतुर्वर्ण माया सिस्टम गुण कर्म विभाग सा तस्य कर्तारमोपी माम विद्धि अकर्तरम अभ्ययम। किसने बोला, हमने बोला, जो भगवान ने विद्या विनय संपन्न ने ब्राह्मण को भी हस्ती ये सब बताया समदर्शन के बारे में, ये भगवान का क्या दरकार है महाराज कि चतुर्वर्ण को शेष करे ब्राह्मण क्षत्रियो वैश्य शुद्ध, क्या दरकार है, जब आप बोल ही दिया सब समदर्शन है, सब समान है, आ क्या दरकार है, मूर्ख है, मूर्ख है, गाधा है, विचार नहीं है, इतना गिरा हुआ है। समदर्शन मतलब हर जीवों में भगवान दर्शन, लेकिन वर्णाश्रम धर्म का जो यूटिलिटी है ये भगवान ने खुद बताया। अपना भगवान अपना विचार लगा के सुंदर करके ये डिवीजन किया गुणकर्म विभाग से, जिस व्यक्ति का जैसा स्थिति है वो कैटेगरी में है, उसको अगर ऊपर कैटेगरी दिया जाए तो मुश्किल है। बहुत सारे उठपटांग प्रश्न आते हैं, अरे जवाब देना जरूरी है, ऐसा मत बोलो अब ऐसा प्रश्न क्यों किया, अब तुम्हारा हिम्मत है तो जवाब दो, नहीं तो चुपचाप जाओ, क्यों ऐसा बोलते हो उठपटांग प्रश्न। अरे हरि कथा सुने तो प्रश्न तो जरूर आए, प्रश्न नहीं करेगी, नहीं करेगा। जलंधर में एक माता जी पाचकुला से गई और बोला महाराज हमारा प्रश्न है, हम पूछने जाए तो बोलता है आपका उठपटांग प्रश्न, हम जानता ही नहीं तो कैसे उत्तर दे, उसका जानकारी है नहीं, उठपट उठपट वो प्रश्न नहीं करे। प्रश्न का अगर जवाब हम ना दे तो हरि कथा प्रवचन सुन के क्या फायदा है, प्रवचन बंद कर दो। हरि कथा सुनने का मतलब प्रश्न आएगा जरूर, आरोप प्रश्न करेगा जरूर प्रश्न, ये प्रश्नों का जवाब देना चाहिए ना, नहीं तो कैसे हो। इधर में विचार आता है जो भगवान ने चतुर्वर्ण माया सिस्टम ये बताया, क्यों बताया, क्यों दरकार क्या है, दरकार है ये समाज को संसार को सिस्टम एक सिस्टम में चलाने के लिए, रेगुलेट एक तो रेगुलेट करने के लिए ये सिस्टम बनाया गया। जो भगवान ने ये चतुर्वर्णमय सिस्टम बताया, जो भगवान ने विद्या विनय संपन्न श्लोक बोला, उसी भगवान ने फिर बताया, क्या बताया, ना हम विप्रो न चौर नरपति ना पिभुष्य न शूद्र ना हम वर्णी न चौपति न मनुष्य ज्योतिर्वा किंतु पद निखिल पूर्मा पूर्णानंद मिताधेर गोपी भर्तुर पदकुमार दासुदासनाथ। ना हम विप्रो न चौर नरपति नापी वैश्य न शूद्र ना हम वर्णी न चौपति न मनुष्य ज्योतिर्वा
किंतु पद्य निखिलो परमानंद कुन्न मिता धेर गोपी भरतुर पदगमनोयर दासुदास दास। जब आपका देह बंधन चले जाए, पूरा समान बंधन एकदम चला जाए, परमहंस अवस्था में आप पहुंच गया, रूपानुग भजन में प्रतिष्ठित हो गया, तब तो ये वर्णाश्रम धर्मों का भी कोई जरूरी है नहीं, कुछ जरूरी है नहीं। आपका लिए, समाज के लिए जरूरी, आपका लिए कोई मतलब नहीं है। क्या है, आप तो ये सब देव बंधन है, ये सब कैटेगरी है, ये सब बंधन है, सबका ऊपर चला गया, अब क्या करें ये सब सुन के। तो वर्णाश्रम धर्म आदि जो है भक्तिविनोद ठाकुर जी ने विचार कर सब आर्टिकल में पर लोगे अंग्रेजी में निकाल रहा है, हिंदी करने का लोग नहीं है। ये जरूरी है वर्णाश्रम धर्म, सिस्टम अगर नहीं रहे कुछ भी कर दे आदमी पागलपंथी। तो विद्या विनय संपन्न इसका मतलब ये नहीं है कि हाँ हाँ ऐसा स्थिति पैदा होता है, पैदा होता है ऐसा स्थिति, जैसे जगन्नाथ, जैसे जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज, हम जब सूर्य कुंड में, सूर्य मंदिर में, सूर्य नारायण मंदिर में रहा करते थे, भजन करते थे, ऐसा अभिमान हम नहीं बोलेंगे, रहा करते थे, हमने कभी नहीं बोला उधर भजन करते, बोलना उचित नहीं, भजन क्या वस्तु समझा ही नहीं। उस टाइम पे हमने उधर बुजवासी से बहुत सारे चीज सीखा है, बोला जगन्नाथ दास बाबाजी महाराज बस आमने सामने ये सूर्यकुंड, इस पार सूर्यनारायण मंदिर और थोड़ी एकदम जगन्नाथ बाबाजी महाराज का भजन कुंड अभी भी है, मरम्मत हो रहा है, रिपेयरिंग हो रहा है। ब्रजवासी लोग हमको बहुत बार बोला बाबा आप इधर आ जाओ, इधर रह जाओ, आप इधर रह जाओ। हम बोला बाबा देख, इधर रहने में मेरा कोई अर्जा नहीं, रह सकता, लेकिन रहने से हमारा गौरंग महापो का सेवा नहीं होगा। हम अगर चले जाए, बैठ ले, आराम से बैठ ले, दो रोटी खा ले, दूध फूत पी ले, तो हमारा भजन नहीं होगा। इसीलिए तो गुरु वैष्णव ने मेरे को डांट के भेजा, जाओ चले जाओ, आप इधर बैठ के निष्किंचन मन के बैठे हो वो नहीं, आपको जो सेवा दिया है गुरु जी करो। संत गोस्वामी महाराज जी भी पत्र में लिखा है, बाकी गुरु वैष्णव, सीनियर गुरु वैष्णव ने डांटा है मेरे को, गाली दिया है, चलो सेवा करो। जब ये लोगों का गाली खा के जब आया तभी ये सब सेवा बन रहा है, नहीं तो ये सब सेवा कहाँ से बनता। हम तो सेवा कर रहे हैं ना, हम सेवा में संतुष्ट है, हमको कुछ नहीं चाहिए। आप सेवा दिया मेरे को, बड़ा प्रसन्न हूं मैं, सेवा दिया तो बहुत कृपा किया। अब ये जो है बात है, बहुत सारे घटना है, दो घटना हम बताएंगे। एक तो है जगन्नाथ दास बाबा जी महाराज, एक दफे परमहंस स्थिति है, एक दफे एक ब्रजवासी का घर में गया, वो भांगी है, भांगी हमारा तो ये बात हमारा नहीं है, वो लोग बोल रहा है, हम तो भांगी को भी दंडवत करें ब्रजभूमि में। भले भांगी का घर में गया, ए रोटी दे, चिल्ला रहा है, और भांगी निकाला है, क्या मांगते हो, रोटी दे, रोटी बड़ी नहीं है, जाओ यहां से, क्योंकि अगर रोटी दे समाज का डंडा पड़ेगा, है हरामखोर, इसको रोटी दिया बाबा को, तू जानता नहीं है, गाली देगा, इसलिए बाबा रोटी बोटी नहीं है, जाओ यहां से। अरे रोटी है, चार रोटी रखा हुआ है वहां, देख खोल के देख, ढक्कन दे दे। सब ब्रजवासी लोग आगे गाली देना, ए बाबा आपका दिमाग खराब हो गया, यहां रोटी मांग रहे हो, ये भांगी का घर, अरे पागल है तू, ये वृंदावन है, यहां कहां से भांगी आएगा, यहां कहां से शूद्र भांगी आएगा, पागल, कोई भांगे नहीं है, दे रोटी दे। यह है उत्तुच्च अवस्था, अति उत्तम अवस्था, परमांश स्थिति, बीच का व्यक्ति ऐसा नहीं करे, इसमें समस्त का व्यवस्था टूट जाएगा,
अव्यवस्था फैलेगा। और एक उदाहरण दे, मैं सूरज नारायण मंदिर में रहते हुए ब्रजवासी का सामने दो एक ब्रजवासी बैठता था, अब पागल का माफी हरिकथा बोलता था, और मूल जो डायरेक्ट रिसाइटेशन जो है सूर्यनारायण भगवान को सुनाने के लिए कम से कम 6 से 8 घंटा, विश्वास नहीं है तो अभी भी आदमी है, 6 से 8 घंटा पागल का माफी, झड़ का माफी, पानी का माफी, भागवत गीता भागवत आदि सब पाठ करते थे भगवान का लिए। और शाम शाम को और सुबह को थोड़ा थोड़ा ब्रजवासी लोग को कुछ समझ में नहीं आता, अगर कोई तत्व विज्ञान बोलने जाओ, क्या क्या बताया बाबा, कुछ समझ में नहीं आता। ये लोगों का ब्रेन जो है ना है, अभी भी पंजाब का आदमी, पंजाब का आदमी कोई बोलने जाओ कट्टर सिद्धांत, क्या ये घबरा जाता है, इसीलिए मुश्किल है, क्या करूं। इस समय सूर्यनारायण मंदिर जो है इसमें इतना छुपा हुआ एक जगह था, जो तमाम बिल्डिंग को मंदिर को ढूंढोगे हमको आप मिलना मुश्किल है, ऊपर सुंदर। और एक दफे पाठ करने का टाइम में एक ब्रजवासी है, वो नीचा खानदान का, समाज का हिसाब से, मेरा हिसाब से नहीं है, वो एक दिन मेरा पाठ का सामने बैठा, दूर बैठा किंतु मंदिर का अंदर आने का उसका आदेश नहीं है। और बैठे, महाराज आप इतना सुंदर प्रवचन बोलते हो और विचार नहीं करते हो, क्या विचार, बोले हमको अंदर में आने नहीं देते, आप सो समझाओ लोगों, हम देखो ये जो ब्रजवासी का जो कट्टर विचार है वो हम बोलने जाए तो लड़ाई लग जाएगा, लेकिन अंदर से आप ये समझ लेना कि मेरे लिए आपका अंदर, हमारा अंदर में आपके लिए कोई भेदभाव है नहीं। उसको अंदर में, उसका नाम है उदय सिंह, जब हम सूर्य कुंड में कोई गौड़ीय भक्त तो पॉलिटिक्स शुरू कर दिया, मैं तो इंतजाम कर दिया सूर्यनारायण मंदिर जो 60 लाख रुपया खर्चा करके बना, सब इंतजाम करके हम चला गया गोवर्धन में चला गया, तो ढूंढते ढूंढते वो आ गया, रोना शुरू कर दिया उसका बीवी, महाराज आप प्रवचन में बोलते हो लेकिन आप तो देखो हमको, तो हमको हरिनाम देखो, हमको देखो, एक तो है हम हरिनाम दिखा नहीं देते, और दूसरा बात है देखो आपका ऊपर मेरा कृपा नहीं है, ये आप प्रमाण नहीं कर सकता, आपका ऊपर पूरा कृपा है, प्यार है मेरा, आप ब्रजवासी हो, आपको आपसे मेरे को कृपा लेना है, आप दुखी मत हो, बाद में आना विचार करके देखेंगे, ऐसा करके इस समाज संसार का ऐसा नियम है, दे हैव सम प्रिजुडिशियल आइडिया, लेकिन भगवान का जो विचार है इसमें प्रिजुडिशियल आइडिया नहीं है, जिसका जो स्वभाव है, जिसका जो स्थिति है, उसी मुताबिक वो रास्ते में चले। स्वधर्म निधनं से हो, स्वधर्म अगर परधर्म से थोड़ा खोटा है, स्वधर्म अगर परधर्म से खोटा भी है, फिर भी स्वधर्म में लगे रहना, क्योंकि इसमें धीरे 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 उसका अंदर में पूरा बदला चेंज परिवर्तन आएगा, और धीरे धीरे रास्ते पे चलोगे तो धीरे धीरे आपका अंदर में सारे इनो ज्ञान प्रकाशित हो। तो विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मण विहस्तिनी, ये श्लोक का उदाहरण देके आप ये नहीं बोल सकते हो कि प्रभुपाद जी का अभिमान है, प्रभुपाद जी आम आदमी का साथ बैठ के प्रसाद क्यों नहीं। पहला बात तो ये है, गुरु वैष्णव जो पाता है आप देखो तो हैरान हो जाओगे, आप हैरान हो जाओगे, ये सब पता है, थोड़ा थोड़ा खाना बोल के कुछ है ही नहीं, कब खाए, समय कहाँ है जो खाएगा, समय कहाँ है, आप लोगों के लिए जीवन जिंदगी दे दिया, समय नहीं है खाने का, ये कथा चलता है, उसका बाद अन्य करो, जब करो, समय कहाँ है, इसीलिए थोड़ा थोड़ा कुछ मुंह में डाल के चलता है। दूसरा बात यह है कि विद्या विनय संपन्न इस श्लोक का माने ये नहीं है कि हर जीवों में भगवत दर्शन करने का ये मतलब नहीं है कि ये जो भांगी का साथ ब्राह्मण बैठ के खाएगा, ये माने नहीं, ब्राह्मण का अंदर में भांगी का लिए पूरा सम्मान रहे,
भांगी का लिए परा इज्जत रहे, इसका अंदर में भगवान है ये विचार रहे, कभी भी उसको नीचा नीचा ना सोचे, कभी भी उसको अपमान ना करे, पूरा प्यार है। फिर भी वो अपना हिसाब से अपना भोजन पूजन करे, और ब्राह्मण तो अपना हिसाब से जो अपना करना है वो करेगा, गायत्री योग आदि ब्राह्मण पूजन करे, वैशासन में बैठे, कैसे उसका साथ उल्टा हो जाएगा। इसलिए ब्राह्मण वैष्णव को साधु गुरु वैष्णव को सावधानी रहना है, क्योंकि कहां से कंटामिनेशन हो जाए कोई विचार। परम पूज्य श्रीधर गोस्वामी महाराज कहते थे, परम पूज्य श्रीधर गोस्वामी महाराज कहते थे, गुरु वैष्णव का अंदर में इतना पावर है, गुरु वैष्णव का अंदर में इतना पावर है, श्रीधर गोस्वामी महाराज कहते थे, गुरु वैष्णव का अंदर में इतना पावर है जो वो एक अपवित्र व्यक्ति को भी पवित्र कर सकता। दर्शन पवित्र करो ये तुम्हार गुण, एक अपवित्र व्यक्ति को भी पवित्र कर सकता। महाराज जी उदाहरण देते थे, जैसा सनलाइट है, सनलाइट तीव्र सूर्यालोक, ये सनलाइट के द्वारा प्रकृति में रिसाइकिलिंग होते रहे, रिसाइकिलिंग, जैसे आप मैदान में टट्टी करके आया और टट्टी सूर्यालोक में ड्राई हो गया, जमीन के साथ विलीन हो गया, मिट्टी बन गया। महाराज जी उदाहरण देते थे ये रिसाइकिलिंग होता है, पूरा सूर्यालोक के द्वारा जितना सारे डार्टी थिंग है सूर्यालोक में, अल्ट्रावायलेट रे भी रहता है, बहुत सारे जाम भी मारा जाता है जाम सूर्यालोक में, ये क्षमता है। फिर भी जो वैशासन में बैठने वाला जो आचार्य जो है, ये हर वक्त सावधानी रहना, क्योंकि वैशासन की इज्जत जो है, वैशासन की इज्जत जो है ठाकुर घर में पूजा को जो आसन है उससे भी बढ़कर है, ये सोच लेना। क्योंकि आप जब प्रवचन करने बैठोगे, पूर्ण शरणागति होकर गुरु वैष्णव के चरण में विनती अगर करने में असमर्थ है, तो आपको आपका हृदय में ये दिव्य प्रवचन उदित होना संभव नहीं है। इसलिए हर वक्त आम आदमी दुखी हो जाते हैं, महाराज ये आसन नहीं लेते। अरे आसन ले, आप आसन क्यों नहीं लेंगे, आप पहले ये विचार में प्रतिष्ठित हो जाओ। अब देखो मेरा कहने का क्या मतलब है, कितना सूक्ष्म दर्शन है। जब हमने हरिकथा में बताया था ये डाब, एक बेटिया रानी डाब लेके आई, महाराज पी नहीं सकता डाब, अरे डाब में क्या दोष है महाराज, अरे डाब में क्या दोष है वो तो तू समझेगी नहीं। डाब जो है वो आदमी लोग काटता है ना, काट के तो पानी देता है, वो तो क्या हुआ, तो क्या हुआ है, तो उसका बाद उसका अंदर में मलाई रहता है, अगर मलाई रहता है तो ये जो कटारी है उसी के कट के खाता है, तो झूठा है। ओ महाराज ऐसा है, इसीलिए हम बाहर में डाब भी नहीं खाते। दूसरा पानी का बात तो छोड़ो, अगर डाब साबुत लाए मंदिर में काटा जाए पेड़ से ला के जरूर हम पाएंगे, तो ये विचार बैठता नहीं, क्या करूं। ये आसन बिछाता है, आसन तो बिछा रहे हो, लेकिन ये आसन का पहले का स्थिति देखो, कौन कौन टच किया था, कैसा क्या हुआ था। आप पूरा नहा लो, आसन को पूरा धो लो, और इसी अवस्था में तुम्हें आसन को पूरा ड्राई करके दो, हम जरूर लेंगे। कंटामिनेशन कहां से कौन हो जाता कैसे आपको पता नहीं है, इसीलिए मुश्किल है। ये दुखी बन जाता है, वो सोचता नहीं कि महाराज कर रहा है कि हमारा भलाई के लिए, हमको घृणा नहीं करते, हम तो प्यार करते हैं, सब मेरा बेटा बेटी है, पिता माता है, किसको गया, सबके लिए मेरा प्यार है। लेकिन फिर भी ये आचरण रखना जरूरी है, नहीं हो तो मुश्किल हो जाए। तो विद्या विनय संपन्न ब्राह्मण गोवी हस्तिनी सुनी चैब स्वपाके चौपंडिता समदर्शिणा, ये जो बताया इसका सारे विचार करके हमने दिखाया, इसका मतलब ये नहीं जात पात सब नीचे सब मिटा दो, भांगी आए तो मंदिर में घुस जाए, क्या हुआ महाराज, एक ही तो है,
ऐसा नहीं चले। कुत्ता मंदिर में घुस रहा है ऐसा करके कुत्ता को डांटना है। अरे महाराज कुत्ता का अंदर तो भगवान ही है, तो क्या है, तो क्या है, तुम विचार सब छोड़ दोगे। अंदर में ये विचार रखना चाहिए कि हर जीवों का, हर प्राणी का अंदर ये भगवान विराजते हैं। फिर भी इस समाज का जो नियम नीति है, भजन पूजन का जो नियम निष्ठा है, उसको अगर तोड़ मोड़ करोगे तो हो गया छुट्टी। इसका बात का श्लोक काल चर्चा हो पाए पाएगा, आज समय नहीं है, फिर दूसरा हरिकथा शुरू हो। यही वो तैर जीता, यही वो तैर जीता सर्गो जैसा साम्य स्थितम मनहा निर्दोषम ही निर्दोषं ही समम ब्रह्म तस्मात ब्रह्मणि ते स्थितः। ये बात को विचार करेंगे हम, कैसा विचार करके हम दिखाएंगे। और भगवत तत्व विज्ञान, भगवत धर्मो, ये जो विज्ञान है, ये प्राप्त करने के लिए कैसे गुरु जी का सेवा करना चाहिए। वैष्णवों का जो गुरु वही वैष्णव, जो वैष्णव वही गुरु, ये भेदभाव मत करो। सदगुरु जो है हमारा संप्रदाय का अंदर सदगुरु, इसमें भेदभाव, ये हमारा गुरु तुम्हारा गुरु, गुरु तत्व तो एक ही है। लेकिन दुष्ट गुरु, जो मायावादी गुरु, सहजिया गुरु, इसका साथ कोई कंप्रोमाइज मत करो। तत्रो भगवत, तत्रो भगवतानो धर्मानो शिक्षेद गुरुवात्मदैवतः अमायाय अनुवृत्वा ज्वैस्तु शेद आत्मा आत्मदो हरिः। तत्रो भगवतानो धर्मानो शिक्षेद गुरुवात्मदैवतः अमायाय अनुवृत्वा ज्वैस्तु शेद आत्मा आत्मदो हरिः। वांछाकल्पतरुवस्य कृपासिन्धुभ्यो वच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवभ्यो नमो नमः।